बोला बेटा है बेटा बहुत पट्टिया बहुत पट्टी भाई वाओ चलो भाई क्या कर रही हो पापा वाओ मेरे को वापस से गए पक्की बात है उमा क्या बोलते हैं पैसा मांगती है पीछे आएगा चुप आनोर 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 मसला है क्या हुआ भाई कितनी बार बनाया था 60,000 रुपए के पैसे दिए